हेलो फ्रेंड्स। आज मैं एक्चुअली रिव्यू करूंगा बजाओ.com के जो प्रोडक्ट्स है, ओपन बॉक्स प्रोडक्ट्स है, उनके बारे में। एक्चुअली मुझे एक मीडी कीबोर्ड चाहिए था और तो मैंने बजाओ.com में चेक किया तो जो मीडी कीबोर्ड मैंने खरीदा है तो वो मुझे एक्चुअली ओपन बॉक्स में बहुत सस्ते में मिल गया था। लेकिन वहाँ पे कोई रिव्यूज नहीं थे, कुछ नहीं थे, और इंटरनेट पे भी मैंने बहुत चेक किया तो ओपन बॉक्स प्रोडक्ट्स के कुछ ज्यादा रिव्यूज नहीं थे। लेकिन बजाओ.com में ये लिखा हुआ था कि ये नया प्रोडक्ट ही है, शायद इसका बॉक्स खराब हो गया होगा, या मतलब प्रोडक्ट तो नया रहेगा, बॉक्स या पैकेजिंग या फिर कुछ आइटम्स मिसिंग रहेंगे। तो बजाओ.com में भी दो टाइप के ओपन बॉक्स प्रोडक्ट्स रहते हैं। एक होता है जो सिर्फ बॉक्स वगैरह थोड़ा सा खराब होता है, और दूसरे टाइप का प्रोडक्ट्स रहता है जो कुछ मतलब प्रोडक्ट में ही कुछ समझो कुछ स्क्रैच आ गया है या कुछ टूट गया है, लेकिन प्रोडक्ट तो नया रहता है, बस वैसा रहता है। तो चलिए ये मीडी कीबोर्ड में आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ ओपन बॉक्स प्रोडक्ट का, बजाओ.com से कैसे उनका पैकेजिंग रहता है और क्या प्रॉब्लम है इसमें, वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं कि प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे से पैकिंग किया हुआ है। ओरिजिनल जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर भी बजाओ.com ने सेम साइज का ही बॉक्स दिया हुआ है और बहुत ही अच्छी तरह से पैकिंग किया है। तो चलिए हम इस पैकिंग को अभी खोल लेते हैं। अभी इस पैकिंग को खोलने के बाद आपको दिख रहा होगा कि जो ओपन बॉक्स का प्रोडक्ट है यानी कि जो कीबोर्ड है उसका सिर्फ बॉक्स थोड़ा फटा हुआ है, लेकिन अंदर के सारे एक्सेसरीज उसमें ही हैं, डॉक्यूमेंट्स, केबल, सब। और जो कीबोर्ड है वो भी कीबोर्ड के बॉक्स के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से पैकिंग किया हुआ है। तो मेरा एक्चुअली बहुत ही डाउट, मतलब मुझे डर भी लग रहा था क्योंकि मैंने पेमेंट पूरा कर दिया था, और अगर सामान कुछ अच्छा नहीं आता तो उसको रिटर्न करना, पैसा रिटर्न मिलना, ये सब बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाता है। तो थैंक यू सो मच बजाओ.com, आपने इतने अच्छी तरीके से इसे पैकिंग किया और मेरे इधर भेजा। अभी कुछ ओपन बॉक्स प्रोडक्ट ऐसे भी होते हैं जिन पे फिजिकल डैमेज होता है, जैसे कुछ टूट जाता है, शायद कहीं पे गिर गया होगा, स्क्रैच लग गया होगा। प्रोडक्ट तो नया रहता है लेकिन कुछ कॉस्मेटिक डिफेक्ट उसमें रहते हैं, तो वो खरीदना ना खरीदना बिल्कुल आप पे, आपके ऊपर है। तो दोस्तों अभी आपने देखा कि प्रोडक्ट कैसे पैकेज होके आया था। बजाओ.com ने बहुत ही अच्छे तरीके से उसको पैकिंग किया था, और उसके बाद जो कीबोर्ड मैंने खरीदा है तो उसका सिर्फ ऊपर का बॉक्स थोड़ा फट गया था, बाकी उसका एक्सेसरीज, डॉक्यूमेंट सब उसमें ही था। तो ये बहुत अच्छी बात है, और आप भी ओपन बॉक्स प्रोडक्ट्स आराम से खरीद सकते हैं, चाहे आप बजाओ.com से खरीदे या फिर अमेजोन से खरीदे। अमेजोन में ओपन बॉक्स का नाम कुछ अलग है। तो ये सेफ है और आप बिल्कुल खरीद सकते हैं। तो थैंक यू मेरे वीडियो को देखने के लिए, थैंक यू सो मच।